Good afternoon, ladies and gentlemen. Hope you liked what you saw. To create a show of this magnitude and scale, I think really requires a lot of time, effort, energy, and passion. Talking about scale and magnitude, you know, I'll just share some interesting data points with you on what this series has done. Ashram chapter 1 and 2 has actually been watched by 160 million unique viewers. That's an unprecedented number for anybody to watch any kind of show. It's probably the most watched show on the planet, if not the most watched show on the planet. You know, when we launched chapter 2, you know, within 17 hours, we had 50 million views. It's interesting to say that, you know, even out of the 160 million unique viewers that watched the show, 60 million actually came only from Mumbai and Delhi NCR. And the interesting part is that when we launched the trailer a week back, within 6 hours of launch, it was trending at number one across all social media sites organically. That's the power of a good show. And, you know, like I said, that this is the kind of love and affection that the end consumer, the end viewer has given to this particular show. And to make it possible, I'd really like to thank a lot of people who made this possible. Starting with my teammate, you know, Tejpal, who's worked with me across the 3 seasons. The brilliant, brilliant, brilliant cast and crew of Ashram, you'll meet a lot of them here today. Without their effort, their passion, this is not going to be possible. But above all, I think the credit should go to the captain of the ship, the man with the vision, the man who breathed life into all these characters, whether it be Baba Nirala, Bhopa, Dr. Natasha, Ujagar, Pammi, Sati, all of these characters have found their own love with their audiences and their fans. And the man who made it possible, the man who gave, or, you know, breathed life into these people, I'd really like to, you know, give all credit to him. Let me please invite the man himself, Mr. Prakash Jha. Thank you, Prakash Ji, for joining us. We'd like you to say a few words on the season 3. I have absolutely no words. Run out of it. Gautam has said everything, and it was indeed a pleasure working with the team of MX. I was blessed to kind of have landed such lovely set of cast, each one of them, you know, proved themselves, put their life into it, and the crew which, you know, really went through my rigors of working routine, and I am happy that such a story could come out and it could be viewed and it could be liked by such a huge number of people. Wherever I go, or in the past 1 year, wherever I've gone in the world, like whether it was London or airport or market or wherever, the first question was, Teesra kab aa raha hai? So now Teesra is here. You have seen the, tested it, tasted it. And I would like to call all my actors here. Yes. Who, please, Darshan, Rajiv, Tridha, Anupriya, Adhyayan Suman. Aye. And my team, Madhavi.
And who else is there? Where is Rajiv? Call everybody, Madhvi. Or koi hai? This one? Well, Baba? So. Aayega. आसमान से आएगा आने वाला है सचिन हुकुम सिंह जी आइए थैंक यू कैन आई रिक्वेस्ट ऑल ऑफ यू टू बी सीटेड एंड वी विल टेक वन क्वेश्चन फॉर ईच ऑफ द कास्ट मेंबर्स अभी बाद में Can we do it later? So then, okay, come for one group picture. Gautam. Thank you. One chair. Take this chair. Can we give the mic to Darshan? We'll start with Darshan. You're always this close to catching Baba. Will you be able to unmask Baba, who now calls himself Bhagwan in this season? जी जैसे आपने कहा कि वो भगवान बन चुके हैं सो इतना आसान नहीं होता इतने पावरफुल इंसान को कैच करना या उन तक पहुँचना तो उजागर की जंग जारी है जैसे पहले चैप्टर में और सेकंड चैप्टर में हमने दिखाया था कि वो कोशिश कर रहा है वो कोशिश करते रहेंगे अभी इसमें भी और उसके आगे क्या होगा देखिए डायरेक्टर साहब ने पहले ही बोल दिया तो इसके आगे क्या होगा वो आपको शो में देखना पड़ेगा अध्ययन टिंका सिंह हैज ऑलवेज बीन अ प्लीन वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ आश्रम यस व्हाई डज टिंका वांट टू बी एसोसिएटेड विद बाबा सो मच मेरे पास फिर यही होने वाला है आई डोंट थिंक आई कैन से मच अबाउट यू नो कि टिंका सिंह के साथ अब क्या होने वाला है बट सबसे पहले आई जस्ट वांट टू से थैंक यू टू ऑफ कोर्स प्रकाश सर एंड थैंक यू टू गौतम सर फॉर गिविंग मी दिस अपॉर्चुनिटी एंड आई कीप टेलिंग पीपल दैट मैं ऐसे वक्त पे प्रकाश जी के पास गया काम मांगने के लिए जब मेरे पास काम नहीं था और कोई काम नहीं दे रहा था और प्रकाश जी ने अपना दरवाज़ा खोला मेरे लिए और आश्रम का दरवाज़ा खोला मेरे लिए एंड इट वॉज जस्ट एब्सोल्युटली अनएक्सपेक्टेड द काइंड ऑफ लव दैट आश्रम गॉट and the kind of love Tinka Singh got in the show and I'm going to always be eternally grateful for that so that's number one number two you know Tinka of course I'm guessing brings in some sense of relief to the show itna kuch ho raha hai show mein to Tinka ke bare mein zyada to main kuch nahi kahunga but I'm just want to say it's going to be very exciting Tinka is not just going to be you know singing and fooling around this time a lot more is going to happen in the plot with Tinka Singh so I'm just very excited and I'm just very grateful and Disha Jha of course you know was one of the main reasons why I got the show so thank you so much Anupriya from your experience with a baba many years ago what advice would you give women to avoid falling prey to fraud babas so this is for the question. Women journalists in the room so I think it's a joint responsibility of the women and the family around them as well India is a country wherein we kind of get susceptible to magicians, babas, looking for magic to happen through them, or just to for a spiritual journey. But spirituality is a lot to do with within. Then to just make somebody a medium, we do need people that we can look up to. But at the end of the day, they are also human beings, and
I think that's what we've tried to show here, that don't give somebody the power to rule your life and let go of your own sensibility, your intelligence in the process. Have faith, and have faith on the God above. And when you're making somebody the medium, just give them that much importance while your individuality also is there enough to make the right decisions and not get carried away. So yeah, I think Ashram That Way is a very, very important series. We've highlighted something that hasn't been spoken about in the past that much. And that's why I believe everybody related to it so much, because all of us have faced similar situations somewhere. And that's quite, you know, difficult to digest, but you all have, I believe. Yes, thank you. Tridha, the power structure in the ashram seems to be changing and skewing towards you. Tell us a little bit about it. First of all, Japnam, and thank you so much, MX, Prakash sir, the entire team, a wonderful cast, and thank you, audience, for being here. It feels great that we finally get to have a press meet, because post-pandemic, this must be a wonderful thing. The love our show has received, and we all are so elated to be here. Now, moving on to the character Babita that sir has given. Kya bolu? It's very important that we've just seen her like a person who just comes into like a very, like she probably uses her prowess and everything to do, but you'll see a lot more this season. And I guess women are given responsibilities, and I'm sure in this season you'll find that they can take over. Yeah. Interesting. Rajiv, you're the journalist who helps for me. We have a house full of media here. How tough was it to play this role? Firstly, thank you all for being here, and thank you for the response to our show. Under the captaincy of Prakash, sir, the role of a journalist was easy to play because, I mean, you know, the inputs he gave me for my character really helped me in playing my character truthfully and honestly. And I mean, he is a journalist, and he's that sort of a human being who is practical and selfless, and he basically, without caring for his own life and limb, he goes out and helps people. When he sees somebody being exploited, he probably is one of the few people in the beginning of the series that sees the exploitation of Baba and sees Baba for who he is. So, I mean, the script was very well written. And like I said, under Prakash sir's guidance, it was easy to play the character. And it was very fulfilling to play such a part, because hardly in life are we called upon to speak for somebody not for ourselves. We, you know, selflessly doing something for something else, I've always wanted to do, and fortunately, through the character, I got to do that. So, thanks. Thank you. Sachin, this time looks like Baba and Bhopa both are giving you a tough time. How are you managing to keep it together? Sabse pehle to I would like to thank Prakash ji and Gautam ji and all of you. Post-COVID, as Tridha said, that it's like a good thing that we all have had a get-together. Yes, both of them are giving me quite a tough time. And Prakash ji has, in fact, given a lot of layers to my character, which would help me face them pretty well. Now let's open the floor to actual questions from the media. If you'll raise your hand, we will pass the mic on to you. Yeah. Ji. Hello. Prakash ji, namaste. Japnam, Rekha Khan, Now Bharat Times se. Darshan ji, Adhyan, puri team ko, sabko main bahut sari mubarakbad dena chahungi. Thank you, Rekha. Bahut sari shubhkamnaye. Bahut main aapke jo ashram hai uski bahut badi fan hu. Aur bahut hi besabri se main season 3 ka intezar kar rahi thi. To Prakash ji, mere 2-3 sawal hain ki aap lagatar, matlab ye kehte ja rahe rehte aaye hain कि ये जो आपकी सीरीज है ये राम रहीम या आशाराम बापू से बिल्कुल भी प्रेरित नहीं है, लेकिन हम देखते हैं कि बहुत सारे इसके जो इवेंट्स हैं उनमें काफी समानता नजर आ रही है, तो क्या कहना चाहेंगे? ये जो धर्म और आस्था की आड़ में, क्योंकि हमारे यहाँ जो गुरुकुल है, धर्म है, अध्यात्म है, संस्कृति है, और जो गुरु हैं इनकी बहुत गहरी और पुरानी परंपरा है, और
चूंकि वहां तक पहुंचना कठिन होता है, इसलिए आम आदमी आसान तरीका ढूंढना चाहता है अपनी इनसिक्योरिटी से निकलने के लिए, और उस खोज को, उस विश्वास को बरगलाने के लिए, गलत इस्तेमाल करने के लिए ऐसे हमारे बीच में से कई लोग खड़े हो जाते हैं और गुरु बन जाते हैं, जिनको खुद का ज्ञान नहीं है, वो दूसरों को ज्ञान देने चल शुरू हो जाते हैं। तो लगभग इन सबों के चरित्र ऐसे ही हैं, चाहे वो आपने जिनका नाम लिया वो या और भी कोई बहुत सारे हैं, उनके चरित्र ऐसे ही होते हैं। वो इस तरह का व्यवहार, इस तरह का व्यभिचार, इस तरह की विकृति उनके व्यवहार में जो है वो होती ही है। तो आपको कहीं ना कहीं वो शेड्स तो मिल ही जाएंगे। तो हमने हमेशा ये मेंटेन किया कि हमने किसी एक को ख्याल रख के उसकी जीवनी या उसके कर्मों पे नहीं बनाया, इसमें सबके थोड़े थोड़े जो पब्लिक डोमेन में सारी बातें हैं उनको समझते हुए, रियलिटी को नज़र में रखते हुए फिक्शन क्रिएट किया है कि इसके ताने बाने किस तरह से काम करते हैं, इंटरनल और दोनों एक्सटर्नल। और मुझे खुशी है इस बात की आपको कहने में कि जो प्लेटफॉर्म है MX Player, उसने हमें आज़ादी दी इस कहानी को इंटरप्रेट करने के लिए, उसने साथ दिया। जो क्रिएटिव टीम है, जो कंटेंट हेड है, गौतम है या तेजपाल हैं या वहाँ के जो भी रिस्पॉन्सिबल लोग हैं, तो इस वजह से ये इस तरह से बन पाई है। वो और जब भी आप पब्लिक डोमेन की किसी भी सब्जेक्ट को, सोशल हो, रिलीजियस हो, पॉलिटिकल हो, जब भी आप टच करेंगे, जो मेरी आदत सी रही है कि मैं ऐसी चीज़ें टच करता हूँ तो लोगों के विचार होंगे ही होंगे, लोग कुछ नकारात्मक विचार भी होंगे, लेकिन मैं हमेशा यही सोचता हूँ कि हर एक नकारात्मक सोच के सामने हजारों सकारात्मक सोच वाले लोग होते हैं, उसको अलग नजरिए से, सही नजरिए से देखने वाले लोग भी होते हैं, तो उनकी ज्यादा फिक्र नहीं करनी चाहिए, बाकी तो जो है सामने आएगा उसको देख लेंगे। तो प्रकाश जी, जब हम एक रिलीजन की बात करते हैं या राजनीति की या किसी तरह की कट्टरता की, तो उसके अनुयायी भी होते हैं, उसके विरोधी भी होते हैं। जैसे FIR भी दर्ज हुई थी शुरू में, आप पर इंक भी फेंका गया, आप जैसा अब ये तीसरा सीजन है, तो कहीं किसी तरह का एक भय है कि और इस तरह की चीज़ें जो कि पब्लिक डोमेन में भले हों लेकिन सिमिलैरिटीज से किसी न किसी बाबा के या उस तरह से सामने आएंगी, तो और कोई विवाद या किसी तरह की विरोध का आपको सामना करना पड़ सकता है, ऐसी कोई आशंका है आपके जहन में? आशंका जरूर है, कहीं कुछ भी हो सकता है, कोई भी कुछ कर सकता है, क्योंकि हमने विषय ऐसा चुना है जो कहिए कि समाज का विषय है, लोगों से संबंध रखता है, किसी एक व्यक्ति या एक कल्पना की कहानी नहीं है। और मैं ये कहूं कि मुझे डर नहीं लगता है तो वो भी बात गलत है, डर भी लगता है, लेकिन डर के जीना अच्छा नहीं लगता, तो उसके साथ जीता हूं। और हमेशा से मन करता है कि जो कहना है वो तो कहना ही है, किसी व्यक्ति को व्यक्तिगत रूप से चोट पहुंचाए बगैर अगर कोई बात मैं कह सकूं तो मैं कोशिश करता हूं कि उसको कहूं, चाहे वो राजनीतिक हो, चाहे वो धार्मिक हो, चाहे वो व्यवसायिक हो। बाकी पत्थर फेंके जाते हैं, गालियां पड़ती हैं, FIR होते हैं, चलो कोई नहीं, लोगों के हाथ मजबूत होंगे। पता नहीं, मेरी जानकारी में तो नहीं मिला है।
Prakash ji, on your left, you're Sohail from Ancient Bollywood. आपको और आपकी टीम को बहुत बहुत बधाई हो इस सीजन के लिए. आप लोगों ने पहला एपिसोड देखा ना? अच्छा लगा? यस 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 बहुत अच्छा. कुछ प्रॉमिस दिख रहा है? यस वेरी प्रॉमिसिंग. थैंक यू सर. मैं पूछना चाह रहा था कि हमारी हिंदी फिल्म इंडस्ट्री को एक वक्त था जहाँ पर अंडरवर्ल्ड रूल करता था, एक टाइम था. आज आप इस दौर में किसको निराला बाबा समझते हैं हमारे बॉलीवुड के? कौन है जो इसका दबदबा चलता है? नहीं, मैं मेरे सब साथी तो मुझे ही समझते हैं. मुझसे बड़ा निराला तो कोई है ही नहीं. एक ओवरऑल इंडस्ट्री की बात करते तो यू फील के मैं भी इंडस्ट्री में ही हूँ. आई नो, आई अंडरस्टैंड. मैं किसी और का नाम क्यों लूँ यार, मैं ही हूँ. हेलो. अच्छा, और मेरा सवाल अध्ययन से है. आपने कहा था कि कुछ काम नहीं था जी, एंड आपने प्रकाश जी को अप्रोच किया था जी. तो कभी ऐसे वक्त में किसी बाबा या फिर कोई यू नो तावीज या टोटका वोटका ऐसी चीज़ों में आप कहीं चले गए थे कभी? आई थिंक आप किसी भी फील्ड से हों, आई थिंक ह्यूमन बींग्स इन इट सेल्फ आर वेरी इनसिक्योर. और मैं झूठ नहीं बोलूँगा, अगर आज मैं कोई रिंग्स भी पहन रहा हूँ तो आई इवेंचुअली रियलाइज इन द पावर ऑफ एनर्जीज एंड नथिंग एल्स. एंड ऑफकोर्स मैं इनसिक्योर था, और मैं भी पंडित जी और बाबा जी और मेरी कुंडली देख लीजिए मेरा क्या होगा, कुछ नहीं हो रहा. बट इवेंचुअली आई रियलाइज कि जो आपकी किस्मत में लिखा है वो आपसे कोई छीन नहीं सकता. आपकी मेहनत ही सब कुछ है जो मेरे फादर ने मुझे हमेशा सिखाया. तो ये सेट कि ठीक है, ये सारी चीज़ें यू आप जाते हैं कंसल्ट करते हैं एक दो बार, बट इवेंचुअली इट्स समथिंग दैट यू जस्ट नेवर गिव अप. और मेरे साथ भी आई थिंक यही हुआ कि जब भी मैं बाबाओं के पास गया और मैंने पूछा, सब कहते थे अरे इस डेट पे ये होने वाला होता, कुछ नहीं था लाइफ में. तो जब मैंने पूछना छोड़ दिया लाइफ में और ज़्यादा मेहनत करनी शुरू की, उसके बाद चीज़ें बदलनी शुरू हुई. मैंने तो तुम्हें कहा था, तुम हुआ भी. हाँ बिल्कुल. हेलो. सो या गुड आफ्टरनून यार प्रकाश जी, मुझे आपसे पूछना है कि हमने मतलब बाबा तो काफ़ी देखे हैं, लेकिन रियल बाबा और फ्रॉड बाबा हम कैसे डिफाइन, कैसे समझे उनको? ईमानदारी से अपने दिल पे हाथ रख के बोलिए कि आप पहचान सकेंगे कि नहीं. आपकी अपनी समझदारी में कि रियल कौन बाबा है और फेक कौन बाबा है, आप पहचान पाएंगे कि नहीं. क्योंकि कोई परिमाण नहीं होता, कोई परिभाषा भी नहीं होती, लेकिन हम जानते हैं. एक छोटा बच्चा होता है ना दोस्त, आप उसको कैसे छूते हैं उसको एक क्षण में पता चल जाता है कि इसमें प्यार है कि तिरस्कार है कि वेदना है कि धक्का है. एक क्षण में बच्चे को पता चल जाता है कि आपने किस तरह से छुआ है उसको. हम सब जानते हैं, ये सब हमारे अंदर की कमजोरी है, अपनी कमजोरी है कि हम उसमें अपना विश्वास टिका देते हैं. एक गलत पॉलिटिशियन में, गलत बाबा में, गलत गुरु में, ये हमारी अपनी कमजोरी है. हम मेहनत करना नहीं चाहते. जब हम मेहनत करना शुरू करेंगे और जब हम अच्छे से सोचना शुरू करेंगे और जब हम सही पहचान करने की कोशिश करेंगे, दुनिया बदल जाएगी. राजीव जी, आपसे एक सवाल है मेरा. आपने एक्टिंग करके बड़ा इंप्रेस किया हमें. जब आपने तावीज उतारी तो हमको लगा कि आपका रोल कितना लंबा रहेगा, आगे कितना चलने वाला है. रोल कितना लंबा चलने वाला? हाँ जी, हाँ जी. तो वो तो आपको देखकर ही पता चलेगा. दर्शन जी, मेरा सवाल आपसे है. जी प्रकाश जी, आप एक्टिंग कभी करेंगे? अभी ये सवाल दर्शन जी से है? आपसे प्रकाश जी से. राजीव ने पूरा जवाब नहीं दिया मेरे को. आपसे मेरा जो सवाल है कि आपकी एक्टिंग भी देखना चाहेंगे हम लोग. मेरा प्रोफाइल इन्होंने लिया है अभी. राइट सर. आपके दो शब्द नहीं, करेक्ट, वेरी सून. दर्शन जी, मेरा सवाल आपसे. थैंक यू. हम सब हर रोज इन लोगों से सीखता रहता हूँ कुछ न कुछ. दर्शन जी, मेरा सवाल आपसे. आफ्टर द सक्सेस ऑफ कश्मीर फाइल्स, दिस आश्रम 3 इज ऑल्सो लुकिंग रियली गुड. स्पेशली ट्रेलर में आपका काफ़ी अच्छा किरदार दिख.
तीन एपिसोड्स हो चुके, तीन सीजन हो चुके, किस तरह की एक्सपेक्टेशन आपके एंड से, आपके फैंस एज अ फैन पॉइंट ऑफ व्यू एक्सपेक्टेशन काफ़ी हाई है, व्हाट इज़ योर टेक ऑन दैट? एक्चुअली थैंक्स टू प्रकाश जी और गौतम जी, क्योंकि प्रकाश जी ने जब हमारा पहला ट्रेलर आया था फर्स्ट सीजन का, तो बहुत प्यार मिला था, और उसके बाद हमारी आश्रम ने थैंक्स टू एमएक्स प्लेयर और गौतम जी जिस तरह से इसको प्रेजेंट किया गया, ये सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए ओटीटी प्लेटफॉर्म पे। और जहाँ भी मैं जाता हूँ, जैसे आपने कहा कि सारे फैंस किसी चीज़ की भी प्रमोशंस चल रही हो, सबसे पहले पूछते हैं कि आश्रम 3 कब आ रहा है। कोई पोस्ट डालो सोशल मीडिया पर, सबसे पहले पूछा जाता है कि आश्रम 3 कब आ रहा है। सो इस तरह का प्यार मिला है। तो इस सीज़न में रिस्पॉन्सिबिलिटी थी शोल्डर्स पर कि और मेहनत करनी है, क्योंकि इतना प्यार मिला है लोगों से, उनकी एक्सपेक्टेशंस पे खरा उतरना है। सो हमने कोशिश की है, जैसे कि अभी आपने फर्स्ट एपिसोड देखा और आपको पसंद आया, और जिस तरह का ट्रेलर, हमारे ट्रेलर को प्यार मिल रहा है, कुछ ही दिनों में मिलियंस, कितने मिलियंस को क्रॉस कर चुका है, और हर इंसान वेट कर रहा है 3 जून का। सो उसके लिए हमने जी जान से मेहनत की, और फिंगर्स क्रॉस, हमें उम्मीद है कि इस बार भी लोगों को उतना ही, उससे बल्कि 3 गुना ड्रामा देखने को मिलेगा, सस्पेंस मिलेगा, थ्रिलर मिलेगा, और वो एंजॉय करेंगे शो को। अध्ययन जी, मेरा सवाल आपसे भी है। अध्ययन जी, हाँ जी, हाँ, जिस तरह आप स्टार्टिंग में आपने बोला कि मैंने जी प्रकाश जी के साथ जाके बात की और मैंने रोल के बारे में कहा जी, डू यू थिंक द वर्ड नेपोटिज्म ऑलवेज वर्क्स फॉर मेनी वन बट इट हैज नॉट वर्क इन योर फेवर? थैंक यू फॉर सेइंग दैट। इट्स बीन 10 इयर्स, इट्स नॉट वर्क्ड फॉर मी। तो नहीं यार, आई थिंक अगर आज आप देखें तो आलिया भट्ट जब करती है गंगूबाई, तो उसको उतना ही प्यार मिलता है जितना कार्तिक आर्यन को मिलता है भूल भुलैया के लिए। तो आई थिंक ये बहुत ही एक फ्यूटाइल कॉन्वर्सेशन था जब नेपोटिज्म के बारे में बातें करना लोगों ने शुरू की थी। एंड आई फील कि एट द एंड ऑफ द डे वो क्या एक्स फैक्टर है जो ऑडियंस एक्सेप्ट करती है एक एक्टर के बारे में, और ऑडियंस एक्सेप्टेंस से बढ़कर कोई चीज़ नहीं है। चाहे कितना भी पैसा लगा लें, कितने भी पोस्टर खरीद लें, फ्रंट पेजेस खरीद लें, उससे कुछ नहीं होता। इवेंचुअली इट्स द ऑडियंस, और ये नेपोटिज्म से कुछ नहीं होता यार। मतलब मैं कितनी भी फिल्में बना लूँ लाइफ में, अगर मेरे अंदर वो टैलेंट नहीं है तो ऑडियंस मुझे कभी एक्सेप्ट नहीं करेगी। तो जब मैं आश्रम में आया, और 10 साल की मेरी भी एक मेहनत रही है लाइफ में, स्ट्रगल रही है लाइफ में, जो शायद अभी बात नहीं करूँगा मैं इसके बारे में, बट एट द एंड ऑफ द डे मैंने काम किया, और एकदम जिस चीज़ से मैंने, बिकॉज मैं इतना हार चुका था लाइफ में, मैंने एक्सपेक्ट करना छोड़ दिया था। और जैसे ही मैंने एक्सपेक्ट करना छोड़ा और जब आश्रम आई, तो अगले दिन से क्या हुआ इंडस्ट्री में और क्या हुआ, आई कांट टेल यू ऑनेस्टली। इट वाज जस्ट अनबिलीवेबल। सो ये नेपोटिज्म से बॉस कुछ नहीं होता यार। प्रकाश जी, माय क्वेश्चन इज फॉर यू। मेरे पे एक सवाल है अनुप्रिया से, मेरा सवाल है, और त्रिधा से भी है मेरा सवाल। हम लोग से पूछा नहीं जा रहा था इसीलिए आप लोग लड़कियों से तो बात ही नहीं कर रहे। डर रहे हैं, वही चल रहा है सब। आप लोग डर रहे हैं इनसे बात करने में? नहीं नहीं सर। अच्छा ठीक है, आपके पास है इनके लिए सवाल? तो पहले आप पूछ लो। मैं तो ये पूछना चाह रहा था कि आप लोग सवाल का जवाब क्यों नहीं दे रहे, सवाल बना क्यों नहीं रहे? आपके यहाँ होने से कुछ सवाल बनने चाहिए थे, वो हो क्यों नहीं रहे? He is the only male who is progressive and thinking about the other gender as well. Clearly, Tridha. Okay, Prakash ji, my question. तो जवाब देंगे हम। Prakash ji, my question is for you. This is the first time we are meeting after the launch of this series way back in 2020. So, what made you actually think that Bobby Deol was the right choice as the title role? You know, as the villain, because this is something which probably he did only occasionally in the movies, 1 or 2 movies, Abbas Mustan. आपके पास कोई alternative है? आपके पास? मैं ऐसे पूछ रहा हूँ क्योंकि मुझे नहीं नजर आया कोई दूसरा alternative. Okay. जो मेरा जो character था, उसकी presence, personality और अंदर के layers, क्योंकि मुझे ऐसा लगा था कि बहुत ही बढ़िया actor है, बहुत पहले समझ रहा था कि इसके पास बहुत बड़ा range है जो कभी इस्तेमाल नहीं हुआ है, और ये गॉड्स ऑनेस्ट ट्रुथ है कि हमारे पास दूसरा कोई नाम नहीं आया। मैंने बॉबी देओल का नाम कहा और हमारे एमएक्स प्लेयर ने हमारी हर डिसीजन को, उल्टे सीधे जितने डिसीजन है उसको साथ दिया है। तो उन्होंने बिल्कुल हाँ कहा, और
परिणाम आप देख सकते हैं कि बॉबी देओल कहां से कहां, बाबा कितने बड़े हो गए, अब तो शायद अल्टरनेट सोच भी रहे हैं कुछ. Right. Prakash, Justin here from PTI, towards your left slightly. So last year when you were making the series, you of course were attacked, the set was ransacked. Was there any point, sir, that as a filmmaker you felt angry that your voice was being suppressed? Or at any point did that incident sort of make you alter the storyline of the series in any which way? It was only a 1 hour kind of a show, which some guys came and didn't, not on the set, but they broke some glasses or something of that sort. They did some kind of shouting which we couldn't understand, and they made a mayhem and they went away. Exactly, it took 1 hour. After they were taken care of, within an hour, we went back to our shoot and we continued the shoot and we finished the schedule of that day. See, these things are expected in our society, because the society has all kinds of people. They will behave rationally, irrationally, you know, absurdly, whatever it is. We all have that attitude. And I look at it in a very natural way. It came and it went. We didn't alter anything. We didn't have to do anything because there was no dialogue. If there was a dialogue, we could have spoken, we could have said, we could have talked. But there was no dialogue. It was just like you are sitting in a house watching a TV and a stone comes and breaks the glass of your house. And you peep and look outside and you see somebody running away. And that's it. What can you do? It's just that sort of a thing. Agar kahin khade hoke baatcheet hoti to phir बदलने की बात होती या बढ़ाने की बात होती, कोई भी बात होती, बात तो हुई नहीं. मैं आज तक इंतजार कर रहा हूं कोई बात करे आके. बट सबसे बड़ी बात यही है ना कि हम उस जमाने में पहुंच गए हैं जबकि बात करना ही नहीं चाहते, और हमारी प्रवृत्ति ऐसी हो गई है कि एक टेलीफोन भी जो है ना, उसका इस्तेमाल बहुत समय जमाने तक हम लोग एक दूसरे से बात करने के लिए करते थे. आज टेलीफोन का इस्तेमाल एक दूसरे से बात नहीं करने के लिए करते. प्रकाश जी, दैट्स व्हाट इट इज. मुझे जरूरत पड़ी नहीं. मैंने किसी एसोसिएशन की तरफ हाथ बढ़ाया नहीं, ना ही पुकारा. कुछ लोगों ने, जिनने हमारे समर्थन में बात कहनी थी, जो दुख व्यक्त करना था, उन्होंने कहा. मैंने मतलब अपना विश्वास काफ़ी अच्छा है, कोई दिक्कत की बात नहीं है. और आप लोगों ने कहीं नहीं देखा होगा कि मैंने किसी से कुछ कहा हो या मांगा हो या कुछ किया. हम अपना काम करते गए. प्रकाश जी यहाँ पे. प्रकाश जी, हेमंत सांगाणी. हाँ जी, हेमंत जी. प्रकाश जी, ये आश्रम जो सीरियल है बड़ा पॉपुलर हुआ है, पब्लिक डोमेन में रहा, काफ़ी फैक्ट है, आपने उसको फिक्शनलाइज किया है. मुझे आपसे शुरुआत करनी है, बाद में गौतम से एंड द होल कास्ट सिटिंग ओवर देयर. ये अध्याय ने तो दिस बताया कि उसने अपने कमजोर समय में ही अप्रोच सच बाबा जी ने. होता क्या है कि इन बाबाओं को मिनिस्टर से लेके पॉलिटिशियन से लेके हर कोई अप्रोच करता है, सबको चाहिए सिद्धि, चाहिए इमीडिएटली ऊपर आना है. तो आप लोगों ने कभी अपने रियल लाइफ में ऐसी सिचुएशन आई है कि आप इस तरह के बाबा को या पंडित को या मांत्रिक को, तांत्रिक को कभी अप्रोच किया हो आपने अपने लेवल पे, और फिर रियलाइज किया हो कि नहीं ये तो मैंने पता करके, ढूंढ करके, समझ करके, सच्चे सिद्ध बाबा लोगों के साथ संगत की है, पहाड़ों में, बनारस में, गांव में. जो लोग अपनी साधना में लगे हैं, जो लोग अपने अध्यात्म में लगे हैं, और बड़े गहरे अध्यात्म में हैं, हमारे यहाँ की जो परंपरा है वो बहुत ही संगीन परंपरा है.
और बहुत ही उत्तरदायित्व के साथ वो लोग काम करते हैं. वो लोग इन चमक दमक और ये जो बाबाओं के आप खेल देखते हैं उसमें नहीं रहते हैं. तो ऐसे बहुत सारे गुरु हैं हमारे, ऐसे बहुत सारे आश्रम हैं हमारे, ऐसे बहुत सारे इंस्टीट्यूशंस हैं, संस्थान हैं. हमें महसूस होता है कहीं कभी किसी मंदिर में, मस्जिद में, गुरुद्वारे में जब जाते हैं तो हमें वहां का पावर महसूस होता है, क्योंकि वहां लोगों की आस्था जमा रहती है. जब हम किसी एक व्यक्ति के ऊपर में सब विश्वास करने लगते हैं तो वो व्यक्ति ऊपर उठ जाता है, वो हमारा लीडर बन जाता है, और उसकी हमारी आस्था की जोत से, हमारी आस्था के दम पर उसकी काया बदल जाती है. यही है आस्था की बात. लेकिन जब हम हल्के से चाहते हैं कि अच्छा समोसे के साथ हरी चटनी खा लें और पास कर जाएं परीक्षा, तो फिर बात अलग हो जाती है. पंडित जी कहते रहे कि बेलपत्र में मध लगा करके और शिवलिंग को लगा दीजिएगा, बेटा पास कर जाएगा, खुद का बेटा फेल कर गया. तो जब हम उसमें वैसा उन चीजों में लग जाते हैं तो फिर सत्यानाश हो जाता है. तो इनकी बात तो करनी ही चाहिए ना, इनके छद्म को उजागर करना भी हमारा कर्तव्य है ना. और राजनीतिक वगैरह कोई ऊपर जाने के लिए नहीं करते, इनके सिर्फ इनकी जो पॉपुलैरिटी होती है उस पॉपुलैरिटी से जो इनका वोट बैंक पर जो अधिकार होता है उस फायदे के लिए ही जाते हैं, और उनका कोई मतलब नहीं है अध्यात्म से या धर्म से. तो हमें तो कहानी ढूंढते हैं, कहानी ढूंढे और कहानी ढूंढे तो बहुत सारे पात्र मिले और बहुत सारे सब प्लॉट्स मिले और मिला करके और मनोरंजन भी होता है और बातें भी खुल के सामने आती है. So I just genuinely believe that cinema reflects society and society reflects cinema. And I think that is important to understand. And if we are managing with this story to tell what we want to tell, and even if two people understand what is being said and there is an impact created, I think that's great for us. I think that is important. And it's genuinely a reflection of both. I think it just works to both sides over. So that's what. But I've never been, no, on a personal capacity. I've read a lot of people. I've been inspired by a lot of people, world teachers. But personally, no, I have not yet visited a specific Baba or something. Not really, Baba. Sir, I would like to add something about this. Meri family mein, mere pitaji ek ashram hai, Maanandamayi Maa ka, Haridwar mein, Delhi mein, har jagah pe hai. To, jaise sir ne inse pucha ki aap, you have to have faith or belief. Aapko pata chalna chahiye ki aapse koi kya in return le raha hai. So I have faith. I do go to Manandamayi's ashram and it's done me good because I believe in it. And so main nahi bolungi ki har baba dhongi hote ya kaise hote ya kya hota hai. So it is about what you are going there for and what is your purpose. And yeah. Mere sath bhi aapka aisa hi anubhav tha na? Ha, bilkul. Sir, ek kahani main add karna chahunga quickly. Aap apne baba ke bare mein kuch bataye. Ha, bataye please. वेल मेरी फैमिली काफ़ी रही है. हम हरदम मेरे पेरेंट्स ने किसी ना किसी को फॉलो किया है. तो आई ग्रू अप काइंड ऑफ नॉट वेरी यू नो बिलीविंग इन द कॉन्सेप्ट बिकॉज मैंने उसके रेपरकर्शन ज़्यादा देखे वाइल ग्रोइंग अप. एंड सबसे ज़रूरी चीज़ जो मैंने समझी है इज़ नॉट जस्ट द लीडर, द स्पिरिचुअल लीडर दैट यू आर फॉलोइंग, इट्स ऑल्सो वॉट काइंड ऑफ स्पिरिचुअलिटी एंड द पाथ दैट यू आर ऑन टू योर सेल्फ. वो डिसाइपल पे भी उतना ही यू नो डिपेंड करता है. जैसे जो हमारे बाबा जी थे वो हरदम मेरे पापा को बोला करते थे टू बी वेरी ऑनेस्ट कि अपना अगर तुमने गृहस्थ जीवन लिया है तो उसकी जो भी तुम्हारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं उसको पूरा करना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है रादर देन लीविंग इट मिड वे एंड गेटिंग इन टू स्पिरिचुअलिटी. दैट्स नॉट योर कर्तव्य. आप उस लिए नहीं लिए हैं, आपने आप आए हैं यहाँ. एंड सम पीपल आई हैव सीन जब वो स्पिरिचुअल लीडर्स के पीछे जाते हैं तो सब कुछ त्यागने में लग जाते हैं, जो भी उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ उन्होंने ली होती हैं उनको छोड़ने में लग जाते हैं, विच इज़ नॉट द राइट वे. एंड समवेयर अलॉन्ग द पाथ या तो आप एज आई सेड बिफोर मैजिक एक्सपेक्ट करते हैं अपने लीडर के थ्रू कि
कुछ ये हो जाए, कुछ अच्छा हो जाए, कोई पास हो जाए, बिजनेस चल जाए, सम सॉर्ट ऑफ थिंग्स जो अभी स्ट्रगल्स हैं आप सोचते हैं कि वो ख़त्म हो जाएंगी, जो नहीं होता, वो खाली श्रम, वो खाली हार्डवर्क से ही होता है. आपके आप लीडर ढूंढते हैं फॉर पीसफुलनेस फॉर योर स्पिरिचुअल जर्नी. एंड मेरे ख्याल से एज त्रिधा ऑल्सो सेड, जस्ट एडिंग टू दैट, आप किस चीज़ के लिए उस पाथ पे निकले हैं वो सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, वाइल मेंटेनिंग योर ओन इंडिविजुअलिटी एंड सेंसिबिलिटी एंड नॉट गिविंग समबडी एल्स द पावर टू कम्प्लीटली रूल ओवर यू, रादर टू गाइड यू. एंड दैट कैन ओनली हैपन अगर आपकी खुद की इंडिविजुअलिटी भी आपके साथ है. सो या आई डोंट नो वेदर आई हैव रियली एलैबोरेटेड ऑन द पॉइंट, बट वेल. गौतम सर, So my first question to you is what is the response you have received for season 1 and season 2 for Ashram, and what your focus or expectation is there from Ashram 3? Well, the response for the first two chapters have been absolutely phenomenal. Like I said, 160 million people have watched it. That's a lot. If I even add all the OTTs put together, it won't kind of add up, to be really honest with you, right? I think the distribution of MX makes all the difference. I think most of our cast, when they go out to... We're a proudly mass entertainment channel. And that's where we touch lives. We touch lives right at the root of India. Class 1, Class 2 cities, those are the people who've seen it. Those are the people who loved it. People, of course, here have loved it. So what has happened is that this is one of those shows on our platform that has actually cut across all barriers, right? There's age, SEC, income, gender. Nothing has stopped people from watching the show. And there are very few. And trust me, from the film industry, everybody tries to get a universal story. Everybody wants to get a universal story. It's very rarely that you find one. And I think that the love and affection that consumers have given us has been absolutely phenomenal. As in, to trend in 6 hours on all social media platforms organically, it's not possible. It doesn't happen very often. It's just the pure love of the consumer that has worked for this show, and the love that, you know, everybody sitting here has got. It's the effort that has been put by Prakash Jha and team at PJP, at our team, the cast, the crew. They've really, really worked hard, guys. You have no idea, to put and mount something at this scale is not easy. The expectation becomes much larger from the consumer side, and it becomes tougher with every season because the novelty factor does wear off, right? People know now Baba does this and Baba does that. And to keep that sense alive, to keep that thing alive, is a very, very, very tough job. And, you know, just kudos to the entire team sitting here, that's possible. Expectations are very, very large. That much I can guarantee you. Not from MX, but from the viewer largely. मैं सिर्फ इतना ही ऐड करना चाहूंगा, जहां त्रिधा ने इसके बारे में बात की कि जब आप बाबा या गुरु जी के पास जाते हैं तो वो आपसे मांगते क्या है वो जानना बहुत जरूरी है, लेकिन कभी कभी गुरु आपको भी ढूंढ लेते हैं. और मैं एक बहुत पर्सनल क्विक कहानी बताता हूँ आपको. जब मैं सारे बाबा उसके पास गया, जब आश्रम के एक महीने रिलीज के पहले, when I was in massive sort of going downhill emotionally, कि भाई आगे क्या होगा, काम नहीं है, पता नहीं क्या होने वाला, आश्रम को लोग कैसे एक्सेप्ट करेंगे, एक बहुत ही स्ट्रेंज फ़ोन कॉल आया मुझे श्री श्री रविशंकर का. ना मैं उनको फॉलो करता हूँ, ना मैं कभी उनसे मिला, और ना ही कोई रीज़न था उनको मुझे फ़ोन करने का. और उन्होंने मुझे फ़ोन किया, और माई फादर केम टू माई रूम, आई सेड मे बी इट्स अ प्रैंक कॉल, वाई वुड श्री श्री रविशंकर कॉल मी, यू नो. बट इन द नेक्स्ट 5 मिनट्स I was on video call with him and he said, मैं जानता हूँ that you've not been able to sleep, और मैं जानता हूँ कि तुम्हें ज़िंदगी में बहुत तकलीफ़ें हैं. Mark my words, your life is going to change and I know it. And I said, why are you calling me? He said, I dreamt of you. I felt like calling you and he called me. And that is when Ashram came after 1 month and my life changed. It's just, Guru, sometimes the right Guru can find you also was my point. And it's a miracle, but it's just unbelievable. Prakash sir, my question to you is, after so many threats and consequences, what inspired you to make part 3 of this series? Dost, matlab danga jal, apharan, rajniti, arakshan, threat or
ये सारी चीजें तो मेरी जिंदगी का हिस्सा हैं। सर आप दबंगो। सर आई जस्ट नीडेड टू आस्क माय लास्ट क्वेश्चन टू टू ब्यूटीफुल एक्ट्रेस हियर। या थैंक यू आल्सो सचिन ब्यूटीफुल एक्ट्रेस बोला। सो मैम what are your upcoming projects? Any specifically woman-centric movie in your list? I mean, ये क्या question हुआ इस जगह के लिए? मतलब आपने पूछ के भी ऐसा कुछ पूछा? आ रहे हैं, काम आ रहा है. Asur is coming. There's a film called Gubar with Vinay Pathak. Women-centric role एक है आगे भी जो मैं एक movie करने वाली हूँ. बाहर में यही बात दर्शन से पूछ रही थी कि मुझे बहुत एक्शन करना है उसमें, मुझे क्या करना चाहिए. आई एम रियली नॉट श्योर बट वेल या आई थिंक इट्स ऑल अपॉन द व्यूअर्स. इट्स अपॉन यू जर्नलिस्ट टू सपोर्ट एक्टर्स लाइक अस एंड टू गिव विमेन द ड्यू दैट दे रिस्पेक्ट दे यू नो डिजर्व एंड अप्रिशिएट वर्क कमिंग इन एंड आई थिंक थिंग्स हैव बिकम मच बेटर नाउ. काफ़ी सारा अच्छा काम हो रहा है इररिस्पेक्टिव ऑफ द जेंडर. And good scripts are being written. This is the best time, I think, for Indian entertainment industry. And I don't think we have reasons to complain. It can only become better from here. I'll tell you. Ek Badnaam Ashram 3 is coming on 3rd of June. You must watch that. we'll just take the questions because Hemantji's questions are left to be answered by Rajiv, by Darshan and by Sachin. If you just respond to that question which Hemantji asked, if you had any personal experience. हाँ बस वो ये आप तीनों आप ये question मेरे को छोड़ के जी हाँ गुरु के पास गए हैं. एंड जैसे कि अध्ययन ने बताया, प्रकाश जी ने भी बताया, त्रिधा ने भी मेंशन किया, आपको खुद पता लग जाता है कि क्या सच है और क्या विश्वास है और क्या अंधविश्वास है. सो हर कोई अपने कमज़ोर समय पर आई एम श्योर सोचता है कि क्या करूं, तब इस तरह की कुछ कुछ बातें आती हैं सामने. कई लोग जाते हैं, कई लोग अपनी मेहनत पर विश्वास रखते हैं. यस मैं किससे मिला था, बट यस मुझे ये भी फील हुआ कि हाँ वो मुझे कोई अंधविश्वास में धकेल नहीं रहे हैं. वो मुझसे यही कह रहे हैं कि आप अपनी मेहनत पर विश्वास रखो, आगे बढ़ते चलो, सब अच्छा होगा. एंड just answer to that question ki even I have had the good fortune of meeting you know saints and siddh people jo chote chote gaon mein rehte hain wo publicity nahi karte hain basically unko karne ki zarurat bhi nahi hai aur na hi wo karna chahte hain but you know aap intuitively recognize kar sakte hain ki who is the real deal and who is not and I feel aapka dil aapko bata deta hai and secondly I think a true leader a true spiritual person a true guru empowers you rather than exploits you. So that's why. जी नहीं, मैं कभी किसी बाबा के पास नहीं गया. हाँ उजागर सिंह बाबा के पीछे जरूर पड़े, वो इसमें कैरेक्टर एज अ कैरेक्टर जरूर मैं बाबा जी के पीछे हूँ, उनके आश्रम में गया. अदरवाइज मैं कभी किसी बाबा को मैंने फॉलो नहीं किया. अपने काम को फॉलो करता हूँ, पूजा जरूर करता हूँ हर रोज, गॉड में बिलीव करता हूँ और मेरे लिए मेरा काम भगवान है और कोशिश करता हूँ उसी में अपनी श्रद्धा रखूँ, उसी से प्यार करूँ. प्रकाश जी मेरा क्वेश्चन यहाँ पर है. प्रकाश जी यहाँ पर वंदना बोल रही हूँ फिल्म इंडिया से. सर आपको तो बोल रहे हो कि बहुत स्ट्रेस मिले, लेकिन इसका कुछ इम्पैक्ट पॉजिटिव भी हुआ है कि कोई इंसिडेंट आपको याद है कि भाई कुछ पॉजिटिव ये सीरियल देख के उस पर्सन का लाइफ चेंज हो गया या उसका माइंड सेट चेंज हो गया, कोई इंसिडेंट आपको याद है इस बारे में? आपको ट्रेस तो बहुत मिले लेकिन कुछ पॉजिटिविटी भी मिली होगी पक्का. नहीं जब भी जहां भी लोग मिले और देखा और उन्होंने कहा कि बहुत अच्छा लगा आपका आश्रम, तो ये पॉजिटिव बात हो ही गई ना. नहीं किसका लाइफ मतलब वो बिलीव कर रहा था कुछ बच मैं, गए वो मैंने person. मैंने उसको फॉलो नहीं किया कि उसका लाइफ कैसा था और नहीं, कैसा नहीं, बदल गया. कोई मतलब उस रॉन्ग वे में गया हो और ये वेब सीरीज देख के उसने अपना माइंडसेट चेंज कर दिया, मतलब
ऐसे कुछ कोई इंसिडेंट आपको किसी ने बताया? नहीं, मुझे ऐसा कोई किसी ने बताया नहीं है, लेकिन okay. मुझे लगता है कि लोगों को जो अनुभव हुआ वो रिलेट कर पाया उस अनुभव से जो जिंदगी में आसपास देखते हैं, समझते हैं, और सबसे बड़ी चीज है कि उस अनुभव को वो समझ पाए। कई बार क्या होता है कि चीजें हम देखते हैं, हम चकित रह जाते हैं, लेकिन क्यों होती हैं वो समझ में नहीं आता। आश्रम क्या है, आश्रम की चूंकि कहानी ऐसी पसरी हुई है, फैली हुई है, तो उसका व्यक्तिगत, सामाजिक, धार्मिक, राजनीतिक, व्यवसायिक क्या उसके असर हो सकते हैं, उसके ताने बाने को आप समझते हैं तो आपकी आंखें खुलती हैं। तो ऐसा तो हुआ ही है, लोगों ने मुझे बताया है, बहुत सारे लोगों ने, कि अच्छा ऐसा होता है तो समझ में आया, अवेयरनेस हुआ है। जी, हेलो सर, हेलो मैम, हियर आई एम शची फ्रॉम एब्सोल्यूट इंडिया न्यूज। माई क्वेश्चन इज फ्रॉम अनुप्रिया एंड त्रिधा मैम। मैम, बीइंग अ वुमन, वी आर समटाइम्स मिसअंडरस्टूड एज एन ऑब्जेक्ट टू बी सप्रेस्ड। सो डू यू थिंक दिस बाबा, द कैरेक्टर ऑफ बाबा इज मोर लाइक अ सोच बट नॉट अ कैरेक्टर? लाइक देयर इज नो नीड टू बी अ बाबा टू बी लाइक दिस, इट इज मोर लाइक अ सोच। I'm sorry, you'll have to rephrase your question. So basically, my question is, can I ask my question, please? Yeah. No worries, you can sit and ask. Bed ke puche, no worries. So my question is, the character of this Baba is more like a soch, do you think so? Because there's no need ki ek Baba hoga to hi bura hoga. Because we as a women sometimes misunderstood as a object to be suppressed. Your thoughts? So this has been going on for centuries, and it's not that men are doing it. I feel exploitation doesn't always happen because men are doing it. I feel women also throw themselves. They also think it might be an easier route to do things, you know, make something happen in their lives. So I will not always blame the men for being that, and we can't call men are being men. It's just, it happens in multiple spaces, you know. It's not the sudden revolution that's happening. So women are not always oppressed, but yes, I'm very, very happy to the society that people are becoming more aware and they are standing up for it. And men and women, we're coexisting in a much better manner, is what I would say. So let's say exploitations are reducing, things are feeling more safe and better, right? Yeah. I think that's a wonderful question, and there are two parts to it as I see it. One, it's not about men and women, you know. Aapne sahi kaha ki wo ek soch hai. You know, बाबा एक ज़रिया बन जाते हैं क्योंकि आप उनको एक स्पिरिचुअलिटी का एक रास्ता मान लेते हैं। आप उनसे एक तरह की कभी आप कुछ चाहते हैं उनसे, कभी मार्गदर्शन चाहते हैं, कभी आप उनसे कुछ मिरेकल्स चाहते हैं। बट एट द सेम पॉइंट इन टाइम एनीबडी यू गिव द पावर टू, एंड सबसे ज़्यादा आई थिंक ये रिलीजन के माध्यम से बहुत ज़्यादा होता है। वेयर समबडी स्पिरिचुअल लीडर और पोलिटिकल पार्टी और एनीबडी ऑफ अ सर्टन काइंड, they use a thing that touches your heart or can pull your strings to kind of exploit you or your sensibility and apna kaam karwane ka koshish karte hain. To ek soch hi hai. Yes, women are suppressed, they have been suppressed for a very, very long time, and it's upon us women and of generations, the one before us and the one that we are making now in the process of it, men and women both, to have respect for both the sexes and to not give anybody the power to rule your life. While respecting opinions doesn't mean that you need to inculcate them and adapt them in your life completely. Jaise sir ne kaha, dialogue bahut zaruri hai. Wo dialogue ho hi nahi raha hai, aur shayad kafi time se nahi hua hai. Hum cheezon ko reason out nahi karte. हमें जो दिखाया जाता है वो देखते हैं, और जो हम सोचना चाहते हैं अपनी इनसिक्योरिटीज़ को छुपाने के लिए, हम उन चीज़ों में चले जाते हैं, राइट? एंड आई वुडन्ट से जस्ट वुमेन आर सप्रेस, इट्स मेन टू, यू नो। और आज की आई थिंक टुडे इज़ द टाइम्स दैट वी आर लिविंग इन इज़ अ ह्यूज एग्जाम्पल ऑफ दैट, कि पेट्रियार्की है हमारे सोसाइटी में बहुत ज़्यादा। येस द मेन इन मैनी प्लेसेज आर द वन जिसके थ्रू पूरी फैमिली में एक सोच, एक धारा चलती है, बट देर आर वेरी स्ट्रॉन्ग वेमेन मॉडल्स एज वेल, एंड दे हैव बिन लाइक इन माई लाइफ, माई दादी वॉज
was the main matriarch in our family and jo unki ek sensibility bhi thi wo puri family mein guzarti thi to ek wo strong person hota hai jisse puri cheeze family ki chalti hain aur I think wahan bahut zaruri hai ki hum apne aas paas ke logon ko kitna jagrit karte hain kitna hamare sabke wo responsibilities hain khali ek jane ki nahi hai aur wo men and women dono ke sath ho raha hai suppression of different kinds on a lighter note in dono ko koi suppress nahi kar sakta अनुप्रिया हेलो दिस अक्षय प्रकाश जी मेरा एक लास्ट क्वेश्चन आपको बॉबी वाज द फर्स्ट चॉइस तो आश्रम जो टाइटल है वो भी पहला ही चॉइस था या यू नो यू हैड टू गो थ्रू लॉट्स ऑफ यू नो ब्रेन नॉकिंग या फिर एक बदनाम बाद में भी एडॉप्ट किया वो हाँ मतलब वो कहानी अब इस बार तीसरे भाग में जिस तरफ मुड़ी है वो एक बदनाम आश्रम हो गई है बट आश्रम जो है वो चॉइस थी वो सजेस्टेड टाइटल थी और वो टाइटल अच्छी लगी और इस आश्रम से कोई जेनेरिक बात ना समझें एक खास आश्रम एक खास बाबा एक खास तरह की जो संस्कृति उन्होंने फैला रखी है जिस तरह का जाल उन्होंने फैला रखा है उसके बारे में ये कहानी है थैंक यू वेरी मच इट वॉज So can we? Pleasure. Okay, I'm sorry. Last, I'm intervening last three in questions from somebody who's not asked as yet. Can I ask? So Harleen, first question. तो पहले दो सीजन थे उन्होंने ऑलरेडी आपको एक बहुत ही यू नो दैट इज पुट यू ऑन सम प्लेस तो इस बार लोगों की एक्सपेक्टेशंस आए हैं तो आपने क्या होमवर्क स्पेशल किया और प्रकाश जी एक सवाल आपसे ये है कि जब दो सेकंड पार्ट आया तो ये पूछ रहे थे सब थर्ड पार्ट कब आएगा इसको देखने के बाद क्या लोग पूछेंगे फोर्थ पार्ट कब आएगा क्या प्रिपरेशन आप बताइए सर आई थिंक यू हैव टू वॉच इट टू नो एवरी एक्टर हैड टू डेफिनेटली लाइक मेंटेन द कैरेक्टर दैट्स अ डिफरेंट थिंग लाइक वी शूटिंग आफ्टर सच अ लॉन्ग टाइम फिर दोबारा कैरेक्टर में घुसना दैट इट सेल्फ इज अ प्रिपरेशन सो या दैट इज मोस्ट रिक्वायर्ड ऑफ कोर्स द कैरेक्टर दैट आई प्ले टर्न्स आउट टू बी लिटिल मोर मैच्योर एज यू सी इन दिस सो उसके लिए सर से बहुत डांट भी पड़ी बट आई थिंक आई हैव डन ओके अनुप्रिया सर हमारी तरफ देखकर ऐसी सर हमारी तरफ से बोलना प्लीज प्लीज लेट देम आंसर यहाँ विमेन सेंट्रिक रोल्स की बात हो रही थी लड़कियों को बोलने तो दो हाँ तो आई थिंक सर हमारी तरफ देख के कहना चाहते थे कि इन लड़कियों ने कुछ प्रेपरेशन नहीं किया ये क्या जवाब देंगी तो हाँ आई थिंक हम सबका ना हम सब एक्टर्स का एक मीडियम रहा है फॉर being able to do our characters to the best of our abilities and that's been Prakash sir we've always looked up to him to guide us or to tell us what exactly to do and how to bring a scene to fruition and he's been the biggest influence when it comes to our lives since we've started working in ashram and he was of course the script was great the characters were great but he's been the one sole reason all of us have gotten attached and being brought together and I'm so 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 proud to be a part of the series and kudos to MX for being able to support such a concept and yes thank you to MX and sir that hum logon ko itna uske liye appreciation mila ab jo bhi hua wo ha wahi miss jo acha kiya sab hamara jo gadbad hua sab iska anupriya anupriya One sec. Let Prakash ji answer. ट्रेलर में हमने ईशा देओल को देखा ईशा गुप्ता को सॉरी ईशा गुप्ता को गलती हो सकती है यार ईशा गुप्ता के बारे में कुछ बताइए उनके किरदार के बारे में सर आपको ट्रेलर देख करके क्या समझ में आया अच्छा वो हमारे बाबा के अंदर का भगवान निकालने को आई हैं। इतना ही समझ लीजिए आप अनुप्रिया जी मेरा सवाल आपसे है
हमने लगातार आपको मैम राइट यो मैम हमने लगातार आपको देखा है मूवीज में काम करते हुए, ओटीडी में काम करते हुए. मूवीज की मैं बात करूँ, वॉर में आपने देखा था, पद्मावती में देखा था, इन टाइगर जिंदा में. बट इन सारे रोल की मैं बात करूँ, आश्रम थ्री की भी मैं बात करूँ, वी हैव सीन यू डूइंग साइड रोल्स. सो व्हेन वी आर गोइंग टू सी यू डूइंग मेन रोल्स, जैसे गंगूबाई में आलिया भट्ट को मेन रोल मिला था. Do you think nepotism has never worked in your favor? I'm not an industry kid, so how can it work in my favor? Yeah, ma'am, that's what my question is. Whether it has been a hindrance? Yeah, yeah. So when we are going to see you in a leading role? मगर मैंने कहाँ आश्रम में आलिया भट्ट को कास्ट किया? नहीं, मेरा सवाल सर ये था कि अनुप्रिया मैम को हम कब लीडिंग रोल में देखने? एक बहुत ही डिफिकल्ट क्वेश्चन पूछा है. वो क्या है? वो क्या है? एक बात आप समझिए. आपका प्रश्न जो है ना, अच्छा होते हुए भी तर्क संगत नहीं है, क्योंकि वो इनके हाथ में नहीं है. No. आप जब पूछेंगे एक एक्टर से कि कब तुमको देखेंगे लीड रोल में, लीड रोल वो तो नहीं तैयार करता ना. वो घर वो बना ही नहीं सकता, क्या करेगा मैम. बट आपको काफी समय से हमने देखा है, ओटीटी में भी काफी समय से देखा है. तो व्हाट डू यू थिंक, व्हाट इज द मेन रीजन बिहाइंड इट दैट यू आर नॉट गेटिंग अ लीडिंग लीड रोल? बट हाउ कैन यू, मैं वही कह रहा हूं दोस्त मेरे. दर्शन ही सवाल आपसे, दर्शन. अनुप्रिया जी, अनुप्रिया, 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 या अनुप्रिया जी, एक सेकंड. अनुप्रिया, शारिक, दर्शन जी, अनुप्रिया जी, शारिक, शारिक, आई थिंक वी कैन कॉल इट एन एंड. Darshan ji, no, but I would like to thank you for asking that question. Thank you so much. I would like to thank you for asking that question. Everybody to please stand up for the photo op. Guys, let them speak. Okay, one sec. What? Darshan. Darshan, ek sawal. Please silence. Okay, Darshan, ek sawal aapse. Okay, we have something for y'all. If y'all will stay quiet. We have something for y'all. If y'all will just stay quiet for 30 seconds. If I request you all to please stay quiet for 30 seconds, it cannot be that we have Ashram and we don't have Baba Nirala with us. So I think we're lucky to have cut across all the network issues, and we will be having Bobby joining us from an Ashram. देखिए, ऐसा है कि बाबा चले गए थे ध्यान करने के लिए, अब वो आश्रम से डायरेक्ट बात करेंगे हमसे. So I think it'll be a voice call. Just a sec. Please give us 30 seconds to just figure this. हाँ जी बोलिए. कहाँ हैं आप? एक क्वेश्चन मैम. आप जो है वुमेन सेंट्रिक फिल्म कर रही हैं, अभी तक हमने आपको सीरीज भी जितनी देखी हैं, तो आप जो है एक पावरफुल आपका रोल रहता है जी. तो ये आप डेलिब्रेट अटेम्प्ट है आपका वुमेन सेंट्रिक रोल करने के, ताकि इससे जो है आपको जो है ज़्यादा लोग देख रहे हैं ओटीटी पे? I think it's a very instinctive, decision. ऐसा कुछ नहीं है कि मैं खाली women centric. Women centric बोलना ही गलत होगा. मैंने ज़्यादातर ensemble spaces में काम किया है. Yes, अभी एक movie release हुई थी जिसमें मैं lead का किरदार कर रही थी. लेकिन क्योंकि हमें ज़्यादा screens नहीं मिली and हम लोग उसको ज़्यादा promote नहीं कर पाए, farmers के ऊपर थी वो, ज़्यादा लोगों को देखने को नहीं मिला, which is very unfortunate. But at the same time, I think I have always been part of projects where the stories and the characters speak to me, where I would want to play someone who's very docile, who's extremely, unsure of her voice also, because as an actor, I would want to play different shades. Ye aisa nahi hai ki main khali ek strong woman ka avatar hi play karna chahungi. Haan, mera ye point raha hai ki at the end of the story, what am I trying to project? मतलब अगर वो लड़की कमज़ोर है तो भले ही उस कैरेक्टर का रिडेम्पशन ना हो, बट स्टोरी में क्या उसको सही दिखाया जा रहा है, क्या उसको उसकी अपनी आवाज़ नहीं है, तो हम उसको क्या प्रमोट करने की कोशिश कर रहे हैं उस कॉन्सेप्ट को, तो मुझे प्रॉब्लम होती है. बट अगर स्टोरी के द्वारा हम लोग एक सोसाइटी को रिफ्लेक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं जो आज है, और उसके थ्रू हम सॉल्यूशंस या चीज़ों को एक प्रोग्रेसिव तरीके से दिखाने की कोशिश करते हैं एट द एंड ऑफ द डे, देन आई डोंट हैव अ प्रॉब्लम प्लेइंग अ डोसाइल और अ वीक कैरेक्टर आल्सो. एंड आई हैव नो सच पैरामीटर्स टू जज अ स्क्रिप्ट. इट्स ओनली बिकॉज ऑफ द मेकर्स हु आर इन्वॉल्व, द एक्टर्स, द स्क्रिप्ट इटसेल्फ एंड द कैरेक्टर दैट आई एम प्लेइंग. प्रकाश, आप लोगों को भूख नहीं लग रही क्या?
प्रकाश जी आप सबसे मिल रहे हैं इतने दो साल बाद, तो इतनी खुशी हो रही है उनको। मैं जो सत्य है वो बयां कर रहा हूँ। Okay, we'll let you go. We're just waiting. I think there is some issue with the camera. So, yeah, so we can do some pictures till then. No? Huh? Sorry, just a sec. One sec. एक मिनट जो देखो, I think unfortunately his camera is not going to be, is not, we are not able to get that bit, but he will come on audio. Yeah, hi everyone. Hi Bobby. Sorry, I can't be there with my team, Pradhan ji, everybody, miss you guys. Baba ji, वहाँ ध्यान ठीक चल रहा है? हाँ जी, एकदम सब देख रहा हूँ मैं, तो काम ठीक चल रहा है। So he can see us, but we हमारे, can't see हमारी जो प्रार्थना थी आपकी, जरा हिसाब किताब हो जाए MX के साथ सही तरीके से, वो सब कुछ रास्ते पे है? वो पता नहीं सर, MX पर, MX के हाथ में। If there's anyone who wants to ask a question to Bobby, then this is your chance. Bobby, yes, so आप पूछिए। Yes. How happy are you playing Baba, Bobby? Yes. Yeah, I mean, for me it was the best thing that happened in my career right now. Thanks for that. You gave me a great character to play and I'm so glad I'm in the audience. I've enjoyed and appreciated our work so much. Everybody in our cast. It has been a great team effort, and MX players have gone on small door to make it happen the way they did. They did it, and I think it's just one of those things that happened. You know, and no one knows how, but it was just one of the best things that's happened. Bobby, there was one question from Mr. Hemant in the media when he asked everybody whether you've ever had a personal experience with any Baba? Not really. Apart from me, huh? Apart from Prakash Babaji. No, I've not really had experience. I've had a very sheltered life, and I've been blessed with a beautiful and lovely and loving family, and didn't need to go somewhere to ask for any guidance. My parents were my guides, and I was lucky, but there are some, it's just that the show talks about people who are these bad elements in our society who take advantage of innocent people, and I think I was just way lucky that I didn't come across anyone like that. I think we won't take your time. Thank you for joining us, you know, and making this event even more successful. Thank you so much, Bobby. Thank you. We are missing you. We are missing Bobby. हमारे लिए प्रसाद लेके आइएगा बाबा। हाँ जी, जरूर। हाँ। जपनाम। दर्शन। जी रेखा जी। जितना भी बॉडी ऑफ वर्क है उसमें बहुत सारा एक सोशल कनेक्ट है। NH10 होने दीजिए, मैरी कॉम होने दीजिए, कश्मीर फाइल्स होने दीजिए, और अब ये आश्रम 3, एक पहले से और तीसरे तक आपके ये सफ़र है। आप जो इतना घूमते फिरते हैं या अपने फैंस से मिलते हैं, कहीं इस आश्रम के बाद आपने ये देखा है कि बाबाओं के प्रति लोगों का मोह भंग हुआ है, एक अवेयरनेस आई है? एक्चुअली इसके बारे में प्रकाश जी ने बता ही दिया, उन्होंने अपना एक्सपीरियंस शेयर किया। मैं आपका एक्सपीरियंस जानना चाह रही हूँ एक्चुअली। जी देखिए, जिस तरह का प्यार हमें मिला है, हमारे शो को मिला है, वो मुझे सोशल मीडिया के थ्रू या मैं जब भी लोगों से मिलता हूँ पता चलता है कि वो हमारे शो को कितना पसंद कर रहे हैं। लेकिन इतना पर्सनल मैं किसी से इस तरीके की बात नहीं कर पाया और ना ही जान पाया। बट हाँ, मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ हमारी ऑडियंस का कि उन्होंने आश्रम को इतना प्यार दिया कि 1.6 बिलियन लोगों ने इसे देखा और प्यार दिया, और इसे मतलब सबसे बड़ा शो बना दिया इंडिया का। तो उनका शुक्रगुजार हूँ बस। हाँ, उनसे प्यार मिलता रहता है जैसे आपने बताया, और मैं अपने आप को बहुत सौभाग्यशाली मानता हूँ इसके लिए। थैंक यू सो मच। थैंक यू फॉर जॉइनिंग अस एज वी सर्व लंच आउटसाइड। वी रिक्वेस्ट
we request everybody to take a photo op. Yeah, can we please do this orderly? Yeah.